फिर से वेस्ट बंगाल, थोड़ी सी तालमेल में कमी आ रही है फिनिशिंग के समय। काफी सारे तैयारी हो चुकी है स्कोर के लिए वेस्ट बंगाल की ओर से। यहाँ पर रांगा पेप्सी को अपनी रणनीति बदलनी होगी और सिर्फ पुरुलिया वेस्ट बंगाल की ओर से उन्हें आक्रमण की तैयारी जरूर कर रही है रांगा एफसी, मगर हर बार निराशा हाथ लग रही है। फिर से वेस्ट बंगाल, और हमारे साथी कमेंटेटर ये जानकारी दे चुके हैं कि जगन्नाथपुर के स्टेडियम में भी पुरुलिया वेस्ट बंगाल का प्रदर्शन जो था बहुत ही बेहतरीन और सराहनीय रहा है। और यहाँ पर चालाकी का से काम लिया गया यार, इस तरह से एक शून्य की बात यहाँ पर मुकम्मल करते हुए रांगा एफसी। हम बात कर रहे थे कि मैच को हम सही उपयोग कर पाए। रांगा एफसी दूसरी बात बनाने का मौका, गोल रक्षक आगे बढ़ते हुए, मगर यहाँ पर चूक, बड़ा मिस्टेक, कोई खिलाड़ी सुनील सरदार साला बेकार कर दिया, कटिंग दे देंगे। চেষ্টা করে এখানে রাঙ্গা এফসি খেলোয়াড় দল বল মাঠের বাইরে, এর পরবর্তী একটা সব থেকে শক্তিশালী দলের সাথে তার মুখোমুখি হয়ে গিয়েছিল আশিকলি জামশেদপুরের, ক্যালকো জামশেদপুরের সাথে, কিন্তু এক গোলে চ্যালেঞ্জে দু গোলের উইন করেছে রাঙ্গা এফসি এখানে। কিন্তু রাঙ্গা এফসি বনাম ওয়েস্ট বেঙ্গলের মাঝখানে খেলাটা চলছে, পুরুলিয়া ওয়েস্ট বেঙ্গল 1-0 গোলে পেছনে রয়ে গেছে। এই খেলাতে কামব্যাক করার জন্য পুরোপুরি চেষ্টা, এই বাটার নম্বর বলটা ছোট করে পাস দিয়েছে সাথী খেলোয়াড় পর্যন্ত, 9 নম্বর খেলোয়াড় পর্যন্ত পৌঁছানোর যে চেষ্টা সেটা সাকসেস, কিন্তু এখানে নিজেকে কন্ট্রোল করতে পারলো না, হালকা করে বল ডিফ্লেকশন হয়েছিল। এখানে আবার একটা সুযোগ হতে পারে, কিন্তু গোলরক্ষক পক্ষেই চতুর, সেই সময়ের পূর্বে নিজেকে ফ্রন্ট সাইডে নিয়ে আসলো, হালকা করে একটা খাতরা বা একটা বিপদের সংকেত আসছিল। এই ম্যাচটাতে যে কোনো ভাবেই হোক, ছলে হোক বলে হোক, ম্যাচটাতে কামবিক করার জন্য পুরোপুরি চেষ্টায় রয়েছে এখানে ওয়েস্ট বেঙ্গলের দল। গতকালও কিন্তু একটা ওয়েস্ট বেঙ্গলের দল খুব সুন্দর এখানে আকর্ষণীয় খেলার প্রদর্শন করেছিল, কিন্তু খেলার মধ্যে জিত আর হার একটা পার্ট রয়েছে। পরবর্তী যে স্টেপ, যে পরবর্তী জায়গা, দ্বিতীয় চক্রে কোয়ালিফাই করতে পারলো না, প্রথম চক্রেই উনি কিন্তু পরাজিত হলেন, কিন্তু মন জয় করার জন্য যথেষ্ট ছিল এত সুন্দর খেলার প্রদর্শন। এবার আবার রাঙ্গা স্পোর্টিং এর আরে মাল থেকে সুন্দর জায়গা বল, যা কোন ব্যবস্থা স্কোর করে, কিন্তু দুর্ভাগ্য, খুবই বড় দুর্ভাগ্য, ক্রস মারে লেগে আবার বিপদের দিশাতে বলটা চলে এসেছে, খুবই বড় এখানে বিপদ, সে সরানোর কথা অবশ্যই সরিয়ে গেছে, কিন্তু যে আমাদের দর্শক ভাই হার্ট অ্যাটাক হয়ে যাবে, সে এখানে দৃশ্য আমরা সবাই মিলে দেখছি। এবার নানা নানা খেলোয়াড় খুবই সুন্দর খেলা খেলেছে এখন পর্যন্ত, কিন্তু স্কোর করতে হবে, ১-0 বলে লিড করছে রাঙ্গা এফসি, রাঙ্গা ফুটবল খেলা। আবার একটা সুন্দর জায়গা বল, এই দ্বিতীয় শুটিং ও নাকাম করেছে, রক্ষা করেছে, কতক্ষণ ধরে বিপদ থাকবে জন্য চলে গেছে রাঙ্গা স্পোর্টিং এর জন্য, আবার কাউন্টার হতে পারে ডান দিকের থেকে আক্রমণের চেষ্টা, দ্বিতীয় বিপদ হতে পারে। কিন্তু বলটা পেক করেছে সুন্দর জায়গা, বলটা খুবই সুন্দর কাটিং, দূর থেকে চেষ্টা
রাঙ্গা স্পোর্টিং খুব সুন্দর জায়গা পেল আবার কি হবে এখানে তৃতীয় গোল কি সুন্দর খেলার প্রদর্শন ম্যাজিক্যাল পারফরম্যান্সের দরকার किसी भी दल के लिए मायने रखता है और यहाँ पर बंगाई की ओर से जवाबी हमला दो एक से मैच आकर खड़ी हुई है। हम बात कर रहे थे कि प्रयास कोशिश ऐसी करनी चाहिए कि टीम आपकी कब हारते हारते जीतता है आपको पता ना चले। एक गोल का वापस कर चुकी बंगाल की टीम वेस्ट बंगाल एक नहीं तो आरा जोर का लगाना तो हाँ नकुमार लगा वो का या कतरा तो रिसीव कर क्वार्टर फाइनल का मैच आज का ये दूसरा क्वार्टर फाइनल और पूरे टूर्नामेंट के अंतिम क्वार्टर फाइनल में रागा एफसी और वेस्ट बंगाल के बीच चलता हुआ मैच काफी देर तक मायने नहीं रखती वनडे के मैचों में जब इतने समय मिले हालांकि दो शून्य की बढ़त बनाए हुए हैं जिसे थोड़ी सी रात की सांस यहां पर जरूर मिली है रागा एफसी को दो एक पर आकर मैच खड़ी हुई मैदान के बीचों बीच रेफरी की नजर पड़ चुकी है मगर बॉल डेट होने का इंतजार कर रही है उनका डिसीजन सर्वमान्य है उनसे आप बहसबाजी करके क्या निर्णय को वापस ला पाएंगे कभी नहीं खेल में हार और जीत जो है ये भी लगी रहती है जब तक खेल में हार और जीत नहीं रहेगी तब तक प्रतियोगिता का कोई मजा ही नहीं कोई आनंद नहीं है तो ऐसे में जब टीम शून्य से पिछड़ती हो एक या दो शून्य से तो थोड़ी सी दबाव महसूस करती है तो दबाव को बाहर निकालने की कोशिश करें दबाव से उभरने की कोशिश करें ना कि निर्णायक महोदय को दबाव बनाए क्योंकि निर्णायक महोदय आपकी टीम को नहीं जिता सकती है खेलना है आपको अपना 100% योगदान देना है
तो आपको खेल पर नजर आपको रखनी होगी। हालांकि दोनों ही दल एक बेहतरीन टीमों के रूप में जानी जाती है, चाहे वो बंगाल की टीम हो या फिर वापसी की टीम हो। और यहां पर एक मौका बन सकता था वेस्ट बंगाल के लिए। बराबरी पर लाने का प्रयास कर रही है, प्रयास मगर उतने ही सुंदर तरीके से वो रक्षक के द्वारा बचाव किया गया। राघव आपसी के गोल रक्षक के द्वारा जितनी भी तारीफ की जाए कम होगी, मगर तारीफ करने पर यहाँ पर वेस्ट बंगाल टीम को भी दो एक से पिछड़ने के बाद भी प्रयास और कोशिश में किसी तरह की कमी नहीं रही। यहाँ पर पीले कार्ड का इस्तेमाल होता है और सही मायने में सभी खिलाड़ियों की तारीफ करनी पड़ेगी, उनके खेल की प्रशंसा करनी पड़ेगी। अच्छा खेल खेले हैं, छोटी मोटी गलतियां होती है, मगर गलतियों के सुधारने के लिए हमेशा पीले कार्ड का जो इस्तेमाल होता है वो चेतावनी स्वरूप है। आगे निकल आए थे यहाँ पर और इस तरह से थोड़ी सी राहत की सांस मिली है। गोल रक्षक अपने कैद गेंद को अपने कब्जे में लेता है। जश्न नंबर 9 पुरुलिया, बहुत सुंदर अब तक खेल उनका रहा है। जश्न नंबर 9 का देखिए किस तरह से छोटे छोटे पास के साथ आक्रमण की तैयारी करते हैं। क्रॉस गेंद साथी खिलाड़ी में मौजूद है मगर टारगेट पर नहीं रख पाएगी। दर्शकों की ओर से हल्ला बोल लगभग वेस्ट बंगाल के काफी सारे समर्थक और क्यों ना हो मेहमान टीम भी है, अच्छे खेल का प्रदर्शन भी कर रहे हैं। वैसे आगे आपसे भी मेहमान टीम मगर वेस्ट बंगाल एक अलग स्टेट से आई हुई है, तो उनकी प्रशंसा उनका मनोबल को बढ़ावा दे रही है हमारे तमाम दर्शक, होना भी चाहिए। मगर हम दोनों ही दलों को प्रशंसा करेंगे क्योंकि बहुत अच्छा प्रदर्शन दोनों ही दलों की ओर से प्रथम चक्र के मैच में भी इस पूरे प्रतियोगिता में जान डाल दी थी रांगा एफसी और एसी प्ले का जो मैच हुआ था। और अब हम देख ही रहे हैं प्रतियोगिता के दूसरे दिन जो मनोबल होता है वो बिल्कुल टूट कर बिखर जाता है, मगर बधाई के पात्र हैं, प्रशंसा के पात्र हैं यहाँ पर वेस्ट बंगाल की टीम कि 2-0 से पिछड़ने के बाद भी अपनी मेहनत कोशिश और प्रयास को नहीं छोड़ी है। एक उम्मीद की किनर उन्हें अब दिख रही है कि हम वापसी कर सकते हैं, वापसी कर सकते हैं, वापसी कर सकते हैं। तो यह प्रयास करनी पड़ेगी वेस्ट बंगाल टीम को। अपने दम पर स्कोर करना चाह रहे थे मगर उतना आसान नहीं होता है कि इतने सारे खिलाड़ियों के आंखों में धूल झोंक कर आप आगे निकल जाएं। तो यहाँ पर एक दूसरे के साथ तालमेल बनाने की आवश्यकता पड़ेगी वेस्ट बंगाल के खिलाड़ियों को। मध्यांतर के बाद का खेल चलता हुआ अंतिम पड़ाव पर थोड़ी सी दबाव बनाने के प्रयास करते हुए पुरुलिया 2-1 पर मैच। खेल को महिला वर्ग का फाइनल भी संपन्न होने आ रहा है। क्वार्टर का पहला शूटिंग वेस्ट बंगाल की तरफ से खिलाड़ी नंबर 5 बिल्कुल पोजीशन बनाते हुए और बेहतरीन शूटिंग जमीनी शूटिंग था। गोल को फेंके देखो देखे अवश्य सुजोग देवे गोलरक्षक वेस्ट बेंगल एर पूर्वे
ওনাকে হিরোর দাবি এসে পুরস্কার দিয়ে সম্মানিত করা হয়েছে। এখানেও কিন্তু সেই ইতিহাস তৈরি করতে চান। নিজের কোটার প্রথম শুটিং রাঙ্গা স্পোর্টিং এর আটটা খেলবার মহাশয়ের পক্ষ থেকে সাত নম্বর খেলবার এইবার সুযোগ নেবে। রাঙ্গা স্পোর্টিং এর পরবর্তী খেলবার ছোট নম্বর খেলবার রান আপের মধ্যে রয়েছে। গোল করছে হালকি পেলে হালকি সে চুপ ম্যান অফ দা ম্যাচের পুরস্কার দিয়ে সম্মানিত করা হয়েছে গোলরক্ষক পিট্টুকে। এখানে কিন্তু बंगाल टीम विनर मैच के लिए आपकी चयनित हो चुकी है।